बच्चों, आज हम सीखेंगे बर्ड्स के नाम। तो चलिए शुरू करते हैं। यह है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हरे रंग का सुंदर पक्षी होता है और बोलना भी सीख सकता है। देखो बच्चों, यह है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया एक छोटा और प्यारा पक्षी होता है। बच्चों, यह देखो, यह है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। प्यारे बच्चों, यह देखो, यह है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर शांति का प्रतीक माना जाता है। देखो बच्चों, यह है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा काला रंग का पक्षी होता है। बच्चों, यह देखो, यह है डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। बत्तख पानी में तैर सकती है। देखो बच्चों, यह है ईगल। ईगल को हिंदी में चील कहते हैं। चील बहुत ऊंचा उड़ने वाला पक्षी है। बच्चों, यह देखो, यह है आउल। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू रात में देख सकता है। प्यारे बच्चों, यह देखो, यह है स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस बहुत सुंदर और सफ़ेद पंछी होता है। बच्चों, यह देखो, यह है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में किंगफिशर कहते हैं। यह मछली पकड़ने में माहिर होता है। प्यारे बच्चों, यह देखो, यह है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। यह पेड़ों को चोंच से ठक ठक करता है। देखो बच्चों, यह है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। यह बर्फीले इलाकों में रहता है। देखो बच्चों, यह है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। यह उड़ नहीं सकता, लेकिन बहुत तेज दौड़ता है। देखो बच्चों, यह है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध बहुत ऊंचाई पर उड़ता है। बच्चों, यह देखो, यह है कैनरी। कैनरी को हिंदी में कैनरी कहते हैं। यह बहुत प्यारा गाना गाता है। देखो बच्चों, यह है नाइटिंगेल। नाइटिंगेल को हिंदी में बुलबुल कहते हैं। बुलबुल अपनी मीठी आवाज़ के लिए प्रसिद्ध है। देखो बच्चों, यह है कुकू। कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। कोयल की आवाज़ बहुत मधुर होती है। बच्चों, यह है टूकैन। टूकैन को हिंदी में टूकन कहते हैं। इसकी चोंच बहुत बड़ी और रंगीन होती है। देखो बच्चों, यह है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। सारस लंबी टांगों वाला पक्षी होता है। हेलो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।